हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये हमारा जो 4 बॉक्स है, नया वाला बॉक्स है। दोस्तों मैं इसमें दिखाऊंगा आपको कि कौन सा स्पीकर लगा है और इसका ज़बरदस्त साउंड चेक होने वाला है। दोस्तों वीडियो को फुल वॉच कीजिए। अभी वीडियो में आपको बहुत अच्छा इसका साउंड चेक सुनने को मिलेगा। 4 साउंड बहुत ही खतरनाक तरीके से चल रहा है दोस्तों। तो जब साउंड चेक होगा तो आप ईयरफोन लगा लेना दोस्तों। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये हम लोग अपना स्पीकर खोल रहे हैं और मैं अभी आपको दिखाता हूँ जिस बक्से में हम लोग इसे सेट करने वाले हैं। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा स्पीकर है और दोस्तों मैं दिखाता हूँ बक्सा जिसमें सेट होगा। आप लोग देखते हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये बॉक्स है हमारा जो कि इसी में सेट होगा स्पीकर हमारा। देख सकते हैं यहाँ। और ये रेडी एक बक्सा हम लोग रेडी कर चुके हैं, देख सकते हैं। ये 2-3 बक्सा पूरा टोटल हम रेडी कर चुके हैं। और दोस्तों मैं इसमें सेट करके उसके बाद दिखाता हूँ आपको। लेकर आओ। देख सकते हैं फाइनली दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, ये हमारा स्पीकर है जो कि इस तरह दिखता है। आप लोग देख सकते हैं, मैग्नेट देख सकते हैं इसका। ये देख सकते हैं भाई लोग, ये हमारा ऑपरेटर आ गया जो कि बहुत दमदार है। अब कुछ इस तरह दिख रहा है। अभी की बार शहर से आया हुआ है, अकेले ही उतार रहा है। ये नहीं जाएगा भाई, वो वाला जाएगा भाई, ये वाला जाएगा, ये वाला जो ऊपर रखा हुआ है दोनों, वो वाला। दोस्तों आप लोगों को दिखाते हैं, ये अभी हमारा साउंड चेक होगा इसका। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा 4 बॉक्स रेडी हो गया है जो कि कुछ इस तरह दिख रहा है। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा है। भाई लोग आप देख सकते हैं ये बाहुबली है, देख सकते हैं आप, अकेले ही लेके आ रहा है सब कुछ। ये ट्विटर अकेले ही लेके आ रहा है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा ट्विटर है। पन्नी हम लोग इसमें बांध दिए ताकि ये बारिश से कुछ हो ना। दोस्तों आप लोग को दिख रहा होगा। ओ वायर बजा दिया ये बंदा। अभी इसका साउंड चेक हम करते हैं दोस्तों। आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो फाइनली गाइस हमारा ये रेडी हो चुका है। अभी ये सॉन्ग प्ले कर रहे हैं हम। आप ईयरफोन लगा लीजिए दोस्तों। और सब भाई बोलते हैं कि आप साउंड चेक पूरा क्यों नहीं सुनाते दोस्तों। अब की बार वीडियो में फुल साउंड चेक है तो आप सुने और ईयरफोन लगाएं दोस्तों।